हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम देख रहे हैं बोया माइक BY-M1 जो है उसका यूज़ करना। हम इसको हम कैसे इस्तेमाल करेंगे, इसका सही तरीका जो इस्तेमाल करने का है। ये ऑल इन वन वीडियो हो रही है हमारे पास। सबसे पहले हम इसका देखेंगे अनबॉक्सिंग रिव्यू देखेंगे, फिर हम देखेंगे इसमें लैपटॉप के साथ हम इसको कैसे कनेक्ट करते हैं। फिर कई केसेस में ऐसा क्या होता है कि जो इसकी वॉइस है ना, वॉइस क्वालिटी लो होती है, यानी कि ये रिकॉर्ड करता है लेकिन वॉइस लो होती है। तो उस वाले इशू को भी हम यहाँ पर रिजॉल्व करेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखें क्योंकि ये ऑल इन वन वीडियो होने वाली है, इसमें हम ये सारी चीज़ें देखेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे देखते हैं इसके पार्ट्स जो हैं। तो ये सबसे ऊपर वाला जो पार्ट आपको दिख रहा है, ये विंड मफ है। यहाँ पे विंड मफ, ये फर्स्ट वाला पार्ट है। ये क्या है, विंड को थोड़ा सा रोकता है तो जिससे आवाज़ नहीं आती है। तो इसके अंडर, विंड मफ के अंडर जो होता है वो माइक्रोफोन होता है। ये मेन माइक्रोफोन है, इसके अंदर होगा। देन दूसरा यहाँ पे हमारे पास पार्ट आता है कॉलर क्लिप। तो ये वाला जो पार्ट है ये क्या है, कॉलर क्लिप, जिससे आप इस माइक को जो है कॉलर के साथ अटैच कर सकते हैं। देन तीसरा हमारे पास एक केबल आती है, 20 फीट ये केबल होती है लॉन्ग। तो काफ़ी दूर अगर आपका सिस्टम है तब भी आप इस माइक को यूज़ कर सकते हैं। तो 20 फीट काफ़ी लेंथ होती है। देन उसके बाद तीसरे नंबर पे हमारे पास ये केबल आ गई। देन उसके बाद हमारे पास क्या आता है, पावर पैक। तो ये वाला जो पोर्शन ये है पावर पैक। इसमें क्या होता है, यहाँ पे एक बटन होता है ऊपर, यहाँ पे कैमरे का सेटअप होता है। अगर आपने बटन को ऊपर लिया तो कैमरा ऑन हो जाएगा, यानी कि DSLR के साथ जब आप कनेक्ट करेंगे तो तब आपने बटन को ऊपर करना है, कैमरे की साइड लेना है। यहाँ पे जो कैमरा लिखा हुआ है इस साइड लेना है। तो ये आपका जो माइक है वो कनेक्ट हो जाएगा और ये बैटरी का यूज़ करेगा। बैटरी इसके अंदर ही लगती है, वो भी हम आगे दिखाएंगे। देन जब आपने लैपटॉप के साथ या स्मार्टफोन के साथ कनेक्ट करना है तो आपने इस बटन को डाउन वाली साइड में रखना है। उस वाले टाइम पे बैटरी का यूज़ नहीं होगा, क्योंकि लैपटॉप में और स्मार्टफोन में तो अपनी बैटरी होती है। तो उस वाले टाइम पे माइक की जो बैटरी है उसका यूज़ नहीं होगा, इसलिए आपने बटन को नीचे की तरफ रखना है। देन उसके बाद यहाँ पे कनेक्टर है हमारे पास। तो इसको कनेक्ट करना है अपने लैपटॉप के साथ या स्मार्टफोन के साथ भी कर सकते हो। तो बहुत ईजी है, प्लग इन करना है तो ये हो जाएगा। लेकिन लैपटॉप के साथ थोड़ा सा सेटअप करना पड़ता है, तो हम देखेंगे कैसे इसको सेट करना है। तो पहले हम देखेंगे अभी इसका अनबॉक्सिंग, इसमें क्या क्या चीज़ें आपको आती हैं और उनको कैसे आपने असेंबल करना है, कैसे जोड़ना है। वीडियो हम देखेंगे बोया का BY-M1 माइक जो आता है उसका अनबॉक्सिंग। तो ये इस तरह से पैक में आता है हमारे पास, ये बॉक्स होता है पूरा। देन उसके बाद हम इसको देखते हैं। इसके अंदर देखो ये निकल रहा है, लेदर का बैग आता है जिसके अंदर ये माइक पूरा होता है। और यहाँ पे क्या क्या चीज़ें हमें निकल रही हैं, पहला तो ये लेदर का बैग, इसको हम साइड रखते हैं। देन दूसरे हमारे पास ये स्टिकर्स हैं, इसको भी हम साइड पे रखते हैं। उसके बाद हमारे पास ये बुकलेट है, तो इसमें थोड़ा पढ़ने की चीज़ें हैं। अगर आप देखोगे तो ये माइक का पूरा बताया हुआ है कैसे आपने यूज़ करना है, ये यूज़र मैनुअल है, तो इसको भी हम साइड रखते हैं। देन उसके बाद हमारे पास निकलता है एक सिलिका का जेल, डेसिकेंट है ये, जो इसको थोड़ा ड्राई रखता है, मॉइस्चर नहीं देता है। उसके बाद ये हमारे पास दो पैक्स हैं, इसमें क्या क्या है। एक तो हमारे पास ये विंड मफ जो विंड को रोकता है। देन दूसरा हमारे पास ये प्लग एक बड़ा, और दूसरा ये कॉलर क्लिप। तो इससे आपने माइक को जोड़ना है और कॉलर के साथ अटैच करना है। और यहाँ पे एक और हमारे पास चीज़ आ रही है, जो ये है सेल लेकर आ रहा है, पैक के साथ ही मिलता है ये। तो इस तरह से ये सेल है। अब ये देखो हमारे पास पूरा ये माइक है। इसकी जो केबल है 20 फीट इसकी लेंथ होती है, काफ़ी बड़ी है। तो आप इसको पूरा खोल सकते हैं या बंद करके रखें, जितना आपको चाहिए तो उतना आप इसको खोल सकते हैं। तो इसमें क्या चीज़ आ रही है, एक तो ये माइक्रोफोन है यहाँ पे। देन दूसरे यहाँ पे है इसका पावर पैक। तो ऊपर एक दिखा रहा है ये कैमरा दिखा रहा है ऊपर, और नीचे दिखा रहा है ऑफ या स्मार्टफोन। तो अभी हमने ऑफ या स्मार्टफोन रखा है। जब इस पे रखोगे आप तो ये जो बैटरी है ये यूज़ नहीं करेगा। तो अगर आपने DSLR के साथ कनेक्ट करना है उसी वाले टाइम पे आप इसको ऊपर ले जाओगे, कैमरे के साथ कनेक्ट करोगे। तो यानी कि लैपटॉप और स्मार्टफोन के साथ जब आपने कनेक्ट करना है तब आपने ऑफ में रखना है। अब हम देखते हैं इसमें बैटरी का यूज़ कैसे करना है। तो यहाँ पे इसको ऐसे खोलना है, ओपन करना है, तो इस तरह से। जैसे आप यहाँ पे ओपन करेंगे तो यहाँ पे बैटरी लगाने का ये
स्पेस है। तो यहाँ पे आप देख रहे हो इसको, फिर से प्लस बटन है उसके ऊपर, दिख रहा है आपको। तो ये यहाँ पे प्लस बटन है। देन बैटरी के ऊपर भी यहाँ पे लिखा हुआ है, इस साइड प्लस साइन है, तो ये प्लस वाला ये ऊपर हमने प्लस वाली साइड में रखना है, तो ये इस बैटरी इसमें लगा देनी है। तो इस तरह से मैंने ये जो सेल है इसके अंदर डाल दिया है। तो अब मैं इसको क्लोज करता हूँ, क्योंकि इस वाले टाइम पे हम किसके साथ, लैपटॉप के साथ कनेक्ट कर रहे हैं, तो हमने ऊपर कैमरे की तरफ नहीं रखना है। जो DSLR के साथ जब लगाना तब ऐसे हमने रखना है, तो वो उसका ये जो सेल है, सेल की बैटरी यूज़ करेगा। लेकिन अभी हमने या तो स्मार्टफोन के साथ यूज़ करना है या लैपटॉप के साथ, तो हम देखते हैं इसको लैपटॉप के साथ यूज़ करके। तो इसलिए हमने जो है इस बटन को नीचे उतारना है, तो फिर आप कनेक्ट कर सकते हो लैपटॉप के साथ। तो ये बैटरी जो है ये यूज़ नहीं करेगा, हुआ ये चीज़। देन उसके बाद देखते हैं, ये इस तरह से विंड मफ है, तो ये ऐसे आपने इसके ऊपर लगा देना है। और बचता है हमारे पास ये यहाँ पे कॉलर है, कॉलर क्लिप। तो कॉलर क्लिप को इस तरह से, पहले ये मफ निकाल के देखता हूँ। जो ये यहाँ पे नीचे वाली स्पेस है, यहाँ पे इसको इस तरह से पुश करके ये इसमें लगा देना। तो अब आप इसको कॉलर के साथ ऐसे कनेक्ट कर सकते हैं। तो देन उसके बाद हम जो विंड मफ है ये लगाएंगे, जिससे जो है विंड को ये रोकेगा। तो ये हमारा पूरा माइक का सेटअप हो गया। और जो ये जैक है, कोई कोई जैक जो होता है जिसमें ये प्लग नहीं लगता है, तो उसमें आपने इस तरह से इसमें डाल के तो ये प्लग इंसर्ट करना है। ये तो आपको बहुत रेयर लगेगा, तो हर जगह पे, स्मार्टफोन पे, लैपटॉप पे आपको यही चीज़ लगता है। तो चलिए हम आगे देखते हैं, हम इसको, इस माइक को, बोया के माइक को कैसे लैपटॉप के साथ कनेक्ट करें। अब मुझे बोया के माइक को अपने लैपटॉप के साथ मुझे कनेक्ट करना है। तो मैंने क्या है, जो कनेक्टर है वो प्लग इन कर दिया है। अब इसको देखते हैं कि ये कनेक्ट हुआ कि नहीं। मुझे आना पड़ेगा अपने राइट कॉर्नर पे डाउन यहाँ पे। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा इस तरह से एरो, और यहाँ पे दिख रहा है ये स्पीकर वाला दूसरा ऑप्शन। इस तरह से ये वाला जो ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, तो यहाँ पे आपने क्लिक करना है। तो जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे देख रहे हैं आप स्पीकर के ऑप्शन है, इंटरनल स्पीकर वगैरह। हमने माइक्रोफोन्स पे जाना है। तो माइक्रोफोन्स पे यहाँ पे बोया का जो माइक है मेरे पास कनेक्टेड है। अगर हम इसको ऊपर करेंगे कनेक्ट, तो अभी जो हमारे लैपटॉप का माइक्रोफोन है उसके साथ कनेक्ट हो जाएगा। लेकिन हमें किसके साथ करना है, बोया के माइक के साथ कनेक्ट करना। तो यहाँ पे टिक पे कर देंगे, तो ये हो गया हमारा कनेक्ट। तो वीडियो में हमने अभी तक देख लिया इसका अनबॉक्सिंग। देन उसके बाद हमने देख लिया लैपटॉप के साथ इसको कैसे कनेक्ट करना है। तो उसके बाद हम देखेंगे, अगर बोया के माइक में जो साउंड की क्वालिटी अगर लो आती है या बहुत ज़्यादा आती है या बहुत ज़्यादा नॉइस क्रिएट करता है ये, तो उस वाले इशू को हम कैसे रिजॉल्व करें। तो चलिए हम फिर से आ गए अपने डेस्कटॉप पे। उसके बाद हम जाते हैं कंट्रोल पैनल्स में। फिर यहाँ पे प्लेबैक आ रहा है, रिकॉर्डिंग आ रहा है, साउंड्स आ रहा है और कम्युनिकेशन। हमने रिकॉर्डिंग पे जाना है। और यहाँ पे दिखा रहा है हमारे पास कितना डिवाइस हो, हमारे पास यहाँ पे दिखा रहा है ये जो डिवाइस है कनेक्टेड है। तो इसमें यहाँ पे बोया जो माइक है यहाँ पे टिक दिख रहा है, यानी कि ये कनेक्टेड है इस वाले टाइम पे इसके साथ। हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं। देन उसके बाद प्रॉपर्टीज हमारे पास हाईलाइट हो गया, हम प्रॉपर्टी को क्लिक करेंगे। तो देन यहाँ पे दिखा रहा है बहुत सारे ऑप्शंस। तो यहाँ पे हमारे सबसे पहले दिखा रहा है जनरल, फिर लिसन दिखा रहा है, लेवल्स दिखा रहा है, एनहेंसमेंट और एडवांस्ड। तो हमने यहाँ पे किस पे जाना है, हमने यहाँ पे लेवल्स पे जाना है। और लेवल्स में जाके हम इसको कर सकते हैं, अगर माइक का लेवल आपने कम करना है तो ऐसे कर सकते हो। मैंने यहाँ पे ये फुल पे रखा हुआ है। देन उसके बाद फोन का जो बूस्ट है उसको भी आप बढ़ा सकते हो। अगर बहुत ज़्यादा इसको बढ़ाएगा, 20 डेसिबल से भी ऊपर बढ़ाओगे तो ये ज़्यादा नॉइस क्रिएट करेगा। अगर बिल्कुल डाउन रखोगे तो आपको कुछ भी सुनाई नहीं देगा। तो हम इसको रखते हैं यहाँ पे 20 डेसिबल्स पे हमने रखा है। तो इसको हम करते हैं ओके। तो ये आपको समझ आ गया, जितना लो करोगे उतनी वॉइस जो है आपकी वो कम हो जाएगी। तो देखो हमारी वॉइस जो है वो कम हो रही है। अगर हम इसको बढ़ाएंगे तो यहाँ तक, फिर अगर ज़्यादा बढ़ाएंगे तो ज़्यादा नॉइसी हो जाएगा। तो इसलिए हम थोड़ा यहाँ तक रखेंगे। तो यहाँ पे भी ये माइक्रोफोन की लेवल अगर इसको कम करते हैं तो देखो वॉइस भी कम हो रही है। इसलिए हम इसको भी बढ़ा के रखते हैं, इसको हम फुल रखते हैं। तो इस तरह से जो है आप इसकी जो लो वॉइस है उसको रिजॉल्व कर सकते हो। तो ये थी फ्रेंड्स वीडियो बोया माइक के बारे में, उसका अनबॉक्सिंग। देन उसके बाद हमने देखा कैसे लैपटॉप के साथ कनेक्ट करना है। और उसके बाद देखा हमने अगर साउंड क्वालिटी लो आ रही है या बहुत ज़्यादा नॉइस हो रही है तो उसको, उस वाले इश्यू को हम कैसे रिजॉल्व करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो।